السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما تمام تر تعریف حمد ثنا کبریائی بڑائی بزرگی اور مجد اس خالق کائنات کے لیے لائق اور زیبا ہے جو ہم سب کا خالق مالک مربی اور منتظم ہے۔ درود و سلام ہو انبیاء اکرام پر جنہیں انسان اور جن کی رشد ہدایت کے لیے مبعوث فرمایا گیا، خصوصا نبی مکرم رحمت للعالمین امام الانبیاء محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ معزز سامعین، اس مختصر سے درود و سلام کے بعد سورہ یونس کی آیت نمبر 71 سے 71 سے آج کلاس رہے گی انشاءاللہ تعالی۔ پچھلی کلاس میں، کل کی کلاس میں جو ہم نے پڑھا، اس میں ہم نے کیا سمجھا اور کیا ہمارے لیے نصیحت تھی، ان آیتوں میں ہم نے کیا سمجھا اور کیا ہمارے لیے نصیحت تھی، ایک سرسری نظر سے اس کو دیکھتے ہوئے چلیں گے۔ آیت نمبر 59-60 میں ہمارا اور اللہ کا حرام اور حلال کا اختیار اللہ رب العزت کو ہے، اللہ کے حکم سے ہی کوئی چیز حلال ہوتی ہے اور کوئی چیز حرام ہوتی ہے، کسی نے حلال کو حرام یا حرام کو حلال کیا تو یہ اللہ پر جھوٹ باندھنا ہے جو کبیرہ گناہ ہے۔ اس سے ہمیں یہ نصیحت ملی کہ ہم کسی بھی چیز کو فوری طور پر حرام یا حلال کا فتویٰ نہ دیں، جب تک ہمارے پاس دلیل نہ ہو اللہ کے کلام سے، نبی مکرم کے فرمان سے کہ یہ چیز حرام ہے یا یہ حلال ہے، اس وقت ہم کسی بھی چیز کو قیاس کی بنیاد پر، قیاس یعنی اپنے لاجک، اپنے سوچ کے بنیاد پر ہم کسی چیز کو حرام اور حلال نہ کہیں۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ جلد بازی میں ہم کسی چیز کو حرام یا حلال کا فتویٰ دیں اور یہ اللہ رب العزت جھوٹا غلط ہو وہ، اور یہ اللہ رب العزت پر جھوٹ باندھنا ہو جائے اور ہم کبیرہ گناہ کے مرتکب ہو جائیں۔ تو حلال و حرام کو کہنے کے پہلے ہمارے پاس دلیل ہونا ضروری ہے، ورنہ ہم وہاں پر خاموش رہیں۔ آیت نمبر 61 کے اندر ہم نے دیکھا اللہ ہمیں ہر حال میں دیکھ رہا ہے۔ اللہ نے اس آیت میں بتایا کہ تم اپنے کاموں میں مشغول ہوتے ہو لیکن اللہ دیکھ رہا ہوتا ہے۔ اس سے ہمیں یہ نصیحت ملی کہ ہم زندگی اس انداز میں گزارے، بازار میں ہم چل رہے ہیں، خرید و فروخت کر رہے ہیں، لوگوں سے لین دین کر رہے ہیں، یا زندگی کے کسی بھی شعبے میں ہم ہیں، ہمارے ذہن میں یہ بات ہونا چاہیے کہ ہمارا رب ہمیں دیکھ رہا ہے، اور یہی احسان ہے کہ اللہ رب العزت کی ہم عبادت ایسے کریں گویا کہ ہم اسے دیکھ رہے ہیں، اور یہ اگر نہیں کر سکتے تو اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے، یہ کیفیت ہماری ہو۔ آیت نمبر 62-63 میں اللہ رب العزت نے فرمایا اللہ خبردار ہو جاؤ، انا اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، کہ اولیاء اللہ کو، اللہ کے دوستوں کو نہ کوئی خوف ہوتا ہے نہ غم ہوتا ہے۔ تو اولیاء اللہ کو نہ کوئی خوف ہوگا نہ غم ہوگا کہاں پر، اور اولیاء اللہ کون ہے؟ پہلی یہ چیز بھی ہمیں یہاں بتائی گئی آیت نمبر 63 کے اندر کہ اولیاء اللہ کون ہے، جو ایمان لاتے ہیں اور تقوی اختیار کرتے ہیں۔ تو جو ایمان والا ہے اور تقوی اختیار کرتے ہیں وہ اللہ رب العزت کے دوست ہوتے ہیں، اور ان کو کوئی خوف اور غم نہیں ہوگا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیت کو اس انداز میں سمجھایا جس کا مفہوم یہ ہے کہ ہم جو آپس میں ایک دوسرے سے محبت رکھتے ہیں، وہ رشتہ داری اور عزت کی وجہ سے یا رشتہ داری کی وجہ سے یا پیسے کے لین دین کی وجہ سے،
तो ये जो अल्लाह रब्बुल इज्जत के दोस्त हुआ करते हैं, औलिया हुआ करते हैं, ये लोग आपस में एक दूसरे से ताल्लुकात, आपस में एक दूसरे से मोहब्बत इस बुनियाद पर नहीं करते, बल्कि आपस में मोहब्बत और ताल्लुकात अल्लाह के कलाम की बुनियाद पर करते हैं। जब अल्लाह की कलाम की बुनियाद पर, दीन की बुनियाद पर, अल्लाह की रजा की बुनियाद पर जब ये करते हैं, तो फिर इनके सामने ये चीज हेस हो जाती है कि कोई हमारी इज्जत करे या ना करे, इन्हें कोई लेना देना नहीं होता। पैसे का कोई लेन देन इनके बीच में हायल नहीं होता। रिश्तेदारी है, इस वजह से हम मोहब्बत रखेंगे, पैसे का लेन देन है, इस वजह से मोहब्बत रखेंगे, या वो हमारी इज्जत करता है, इस वजह से मोहब्बत करेंगे, ये सारी चीजें इनके सामने नहीं हुआ करती। जो अल्लाह के औलिया होते हैं, ये आपस में मोहब्बत और दोस्ती इस वजह से करते हैं क्योंकि ये अल्लाह के कलाम की बुनियाद पर दोस्ती करते हैं। तो इससे हमें नसीहत मिली कि हम आपस में जब भी एक दूसरे से मोहब्बत करें, जब भी आपस में एक दूसरे से ताल्लुकात रखें, तो वो अल्लाह के दीन की बुनियाद पर रखें। इसी ताल्लुक से एक और हदीस जो मुत्तफ़क़ुन अलैह है, बुखारी और मुस्लिम है, नबी मुकर्रम ने फरमाया कि ईमान की हलावत पा लिया उसने, ईमान की मिठास पा लिया उसने जिसके अंदर ये तीन खसलतें हैं। और वो तीन खसलतें क्या, कि वो शख्स अल्लाह और अल्लाह के नबी से हर चीज से ज्यादा मोहब्बत करने वाला हो, पहली खसलत, पहली खूबी। दूसरी खूबी कि वो दोस्ती और दुश्मनी अल्लाह रब्बुल इज्जत के लिए करता है, अल्लाह के दीन के लिए दोस्ती और दुश्मनी करता है, अल्लाह के कलाम के लिए दोस्ती और दुश्मनी करता है। और तीसरा, कुफ्र पर लौटना इतना बुरा जानता है जैसे आग के तरफ लौटना बुरा जानता है। तो ये तीन चीजें, तीन खूबी जिसके अंदर एक साथ आ जाएगी, वो ईमान की मिठास को पालेगा, वो ईमान की हलावत को, ईमान की ताजगी को पालेगा। तो इससे हमें नसीहत मिली कि हम आपस में एक दूसरे से मोहब्बत और ताल्लुकात रखें दीन की बुनियाद पर, अल्लाह के कलाम की बुनियाद पर। अल्लाह हम सबको तौफीक दे। आयत नंबर 64 में हमने देखा ईमान वालों के लिए दुनिया और आखिरत में खुशखबरी है। तो ईमान वालों के लिए दुनिया और आखिरत में खुशखबरी, जैसे साहबा ने फरमाया कि आखिरत की खुशखबरी तो समझ में आ गई कि अल्लाह रब्बुल इज्जत उसे जन्नत देगा, लेकिन दुनिया की खुशखबरी क्या है? तो इसके लिए दो मुफस्सिरीन ने दो राय अपनी कायम की और हदीस और कुरान के हवाले से बताया। हदीस के हवाले से, एक दुनिया में जो खुशखबरी अल्लाह रब्बुल इज्जत मोमिनों को देता है कि उन्हें नेक ख्वाब से नवाजता है, उन्हें नेक ख्वाब नजर आते हैं, और दूसरा मौत के वक्त जब फरिश्ता आएगा तो वो मगफरत और जन्नत की खुशखबरी उसे देगा। इस तरीके से आयत नंबर 65 से 66 तक मुश्रिकीन। अच्छा, इस आयत से 64 नंबर आयत से हमने क्या जाना कि अगर हमें दुनिया और आखिरत में कामयाबी चाहिए तो हमें ईमान वाला बनना होगा। अगर हम ईमान वाले होंगे तो अल्लाह रब्बुल इज्जत दुनिया में भी हमें खुशखबरी देगा और आखिरत में भी, हमें नेक ख्वाब दिखा करके हमारे दिल को खुश करेगा। और मौत के वक्त जो सबसे ज्यादा सख्ती का वक्त होता है, जो इंसान की सबसे ज्यादा तकलीफ का वक्त होता है, इस दुनिया को छोड़ने की तकलीफ और जो जिस्मानी तकलीफ है वो अलग, तो ये तकलीफ के वक्त में उसे राहत और सुकून मिलेगी क्योंकि फरिश्ता उसे मगफरत और जन्नत की खुशखबरी देगा। आयत नंबर 65 और 66 में मुश्रिकीन गुमान और कयास की पैरवी करते हैं। मुश्रिकीन जो अल्लाह का हक मखलूक को देते हैं, किसी और को देते हैं, वो गुमान और कयास पर अमल करते हैं। इससे हमने ये सीखा कि हम मोमिन हैं तो हम किस पर अमल करेंगे? अगर हमने भी गुमान और कयास पर अमल किया तो फिर मुश्रिक में और हम में क्या फर्क? तो मोमिन कभी भी, मोमिन वही होता है जो अल्लाह रब्बुल इज्जत के कलाम और नबी के फरमान पर अमल करता है। वो अपने गुमान और कयास को कुरान और हदीस के ऊपर मुकद्दम नहीं करता, वो कुरान और हदीस को अपने गुमान और कयास के ऊपर मुकद्दम रखता है, उसके ऊपर उसको तरजीह देता है, अपनी हर ख्वाहिश के ऊपर, अपने रस्म रिवाज के ऊपर, अपने माशरे के ऊपर, हर चीज के ऊपर वो अल्लाह के कलाम और नबी के फरमान को मुकद्दम रखता है। आयत नंबर 67, अल्लाह की निशानियां रात दिन के आने जाने को दिखाकर अल्लाह की पहचान कराई गई, आयत नंबर 67 में, और कुरान सुनने की नसीहत की गई। इससे हमने ये सीखा
कि हम अल्लाह रब्बुल इज्जत की मार्फत अल्लाह की पहचान करने के लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत की निशानियों पे गौर फिक्र करें, अल्लाह रब्बुल इज्जत की बनाई हुई चीज पे गौर फिक्र करें, दिन और रात पर, सूरज और चांद पर, इंसानों पर, मखलूक पर, एक एक मखलूक को लेकर के हम रिसर्च करें, गौर फिक्र करें कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इसे किस तरह बना दिया और किसके लिए बनाया, क्यों बनाया, कैसे बनाया और इसका बनाने वाला कितना। तो इस तरीके से अल्लाह रब्बुल इज्जत की मार्फत होगी और कुरान को हम बागौर सुने इसकी हुक्म दिया गया। आयत नंबर 68 के बाद 70 तक यहूदी और नसरानियों के शिर्क का जिक्र है, यहूदियों और नसरानियों के शिर्क का जिक्र है और उसके अजाब से खबरदार किया गया कि शिर्क कितना बड़ा जुर्म है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत अगर जमीन और आसमान, जमीन को, आसमान को, पहाड़ को न रोके तो यही चीज तुम्हें तबाह और बर्बाद कर दे। अल्लाह की कोई मखलूक अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात में, सिफात में, यानी अल्लाह रब्बुल इज्जत के साथ शिर्क को बर्दाश्त नहीं करती और जो शिर्क करता है अल्लाह रब्बुल इज्जत ने एक वक्त तक हर किसी को मोहलत दी है और उसके बाद उसका अंजाम बहुत ही खौफनाक होने वाला है। अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सबको शिर्क जैसी गंदगी से महफूज रखे। अब देखते हैं हम आयत नंबर 71 से, औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। और ए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप उन्हें नूह का किस्सा सुना दीजिए जब उसने अपनी कौम से कहा। नूह अलैहिस्सलाम के किस्से को, मतलब कुफारे मक्का के सामने दावत का काम चल रहा है, कुफारे मक्का को दावत दी जा रही है और उन्हें अब दावत के एक दूसरे अंदाज से दावत दी जा रही है। अभी तक तो यूं चल रहा था कि अल्लाह की निशानियां दिखाई जा रही थी, अल्लाह की मार्फत कराई जा रही थी, अल्लाह के रहम करम को बताया जा रहा था, अल्लाह रब्बुल इज्जत की अता को बताया जा रहा था। अब दूसरा एक और अंदाज, जो ये सेकेंड स्टेप होती है, जब भी दाई दावत देता है तो पहले अल्लाह रब्बुल इज्जत की मखलूक को बता करके अल्लाह की मार्फत कराता है, अल्लाह के असमार सिफात को बता करके अल्लाह रब्बुल इज्जत की मार्फत कराता है। जब इससे किसी को समझ में नहीं आती तो अब ये दूसरी स्टेप देखते हैं आप कि किस तरीके से मक्का के अंदर नसीहत की गई। और ए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप उन्हें नूह का किस्सा सुना दीजिए जब उसने अपनी कौम से कहा, ए मेरी कौम, अगर तुम्हें मेरा कयाम, यानी मेरा तुम्हारे बीच में रहना, मेरा कयाम करना और अल्लाह की आयत के साथ नसीहत करना नागवार है तो मैंने अल्लाह पर तवक्कल कर लिया है। अंदाज दिख रहा है, नूह अलैहिस्सलाम अपनी कौम से कह रहे हैं कि मेरा तुम्हारे बीच में रहना और अल्लाह के कलाम से नसीहत करना अगर तुम्हें गिरा गुजर रहा है तो यूं समझ लो कि मैंने तो अल्लाह पर तवक्कल कर लिया है, अब तुम जो कर सकते हो कर लो मेरा, ये कहने का मतलब है। आगे और आयत में क्लियर हो जाएगा। यहां से हमें एक बहुत अहम नुक्ता मिला, वो ये कि नबी का कौम के अंदर रहने का मकसद वही के जरिए नसीहत करना हुआ करता है। और अब अंबिया नहीं है या नहीं आएंगे तो ये काम किसका है, ये आप और मेरा, यानी हर ईमान वाले का, हर मुसलमान का ये काम है कि वो किसी कौम के अंदर अगर है तो वो इसी बुनियाद के साथ रहेगा कि वो अल्लाह के कलाम के साथ नसीहत करता रहेगा। और दूसरी चीज, अगर उस नसीहत को वो बर्दाश्त नहीं कर रहे, कबूल नहीं कर रहे, तो कुफारे मक्का को भी आप जहन में रखते हुए चले, मुश्रिकीन मक्का को, कि उनको इनडायरेक्टली बताया जा रहा है कि अंबिया का अंदाज यह हुआ करता है और खुद नबी मुकर्रम का भी अंदाज यही था कि मक्का वालों तुम जो चाहो वो कर लो, जो जो प्लानिंग कर लो, जिस तरीके से चाहो सता लो, लेकिन मैंने तो अल्लाह पर तवक्कल कर लिया है और मैं इस काम से रुकने वाला नहीं। फिर से आ जाएंगे। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप उन्हें नूह का किस्सा सुना दीजिए जब उसने अपनी कौम से कहा, ए मेरी कौम, अगर तुम्हें मेरे कयाम, यानी मेरा तुम्हारे बीच में रहना और अल्लाह की आयतों के साथ नसीहत करना नागवार होता है, गिरा गुजरता है, तो मैंने अल्लाह पर तवक्कल कर लिया है, अल्लाह पर मेरा भरोसा है, मैं तुम्हें छोड़ करके जाने वाला नहीं, मैं यहां से भागने वाला नहीं, मैं यहां से निकलने वाला नहीं और ना मैं नसीहत को रोकने वाला हूं। यह हमारे लिए भी वसीयत और नसीहत है।
कि हमारा कुरान से नसीहत करना अगर किसी को गिरा गुजर रहा है तो हम कह दें कि हमारा अल्लाह पर तवक्कल है। आगे की आयतों में देखेंगे आप कि बिल्कुल खुल करके अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बयान किया, नूह अलैहिस्सलाम के इस बयान को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नकल किया, चुनांचे तुम और तुम्हारे शरीक मिलकर फैसला कर लो। अब दूसरी स्टेप, एक और स्टेप आगे बढ़ रही है कि अभी तक तो सिर्फ इनको चैलेंज किया गया था जो सामने नजर आ रहे थे कि मैंने तो अल्लाह पर तवक्कल कर लिया है, मैंने तो अल्लाह पर भरोसा कर लिया है, अल्लाह पर यकीन कर लिया है, अब तुम जो चाहो वो कर सकते हो। अब दूसरे अंदाज से फिर क्या कहा, चुनांचे तुम और तुम्हारे शरीक, अब तुम जिसको हाजत रवा और मुश्किल कुशा समझते हो, जिसको जिंदगी और मौत का देने वाला समझते हो, जिसको बिगड़ी बनाने वाला और बिगाड़ने वाला समझते हो, जिसको ये समझते हो कि वो बीमार कर सकता है, वो कहसाली नाजिल कर सकता है, वो मौत दे सकता है, उसको भी बुला लो। अल्लाह के अलावा जितने हैं उनको, ये चीज बहुत गहरी असर करती है मुश्रिकों के दिलो दिमाग के अंदर। वो हिल जाता है इस बात से कि मैं जिसकी बरसों से इबादत करते चला रहा हूं ये उसके तरफ चैलेंज कर रहा है कि जाओ उसको भी बुला लो और वो जो कर सकता है मेरा कर ले, और मैंने तो सिर्फ अल्लाह पर तवक्कल कर लिया, वो जब तक नहीं चाहेगा पूरी दुनिया मिलकर के और तुम्हारे पूरे बातिल माबूद मिलकर के जिनको तुमने हाजत रवा और मुश्किल कुशा समझा है ये कुछ नहीं कर सकते। ये है एक तौहीद परस्त का अंदाज या उसके ईमान की ताकत या उसके ईमान का जोश। फिर उसके आगे फरमाया, फिर तुम्हारा फैसला तुम में से किसी पर किसी पोशीदा न रखो। मतलब फिर जो तुम आपस में फैसला कर लो, तुम भी मिल चुके हो, तुम्हारे शरीक भी मिल चुके हैं और तुमने आपस में फैसला कर लिया, फिर मुझ पर तुम नाफिज कर दो और मुझे समझने का मौका भी ना दो। क्या जबरदस्त चैलेंज, प्लान कर लो, जितनी धाराएं लगा सकते हो लगा लो, जिसको बुला सकते हो बुला लो, और अल्लाह के अलावा जितने भी तुम्हारे बातिन माबूद हैं जिनको तुम समझते हो कि ये तुमको बना देंगे मिटा देंगे, जिनको तुम समझते हो कि ये मौत दे देंगे, जिनको ये समझते हो कि ये सूखा पड़ जाएगा इनके कहने की वजह से खुशखुशाली हो जाएगी, जितने भी बुराई और अच्छाई को तुमने इख्तियार इनको दे रखा है ये सब आ जाओ और मुझे संभलने का मौका न देना और मुझ पर जो कर सकते हो वो कर लो। मैंने तो तवक्कल कर लिया है किस पर, अल्लाह रब्बुल इज्जत पर। और आप देखेंगे कि जहां जहां पर इबादत की बात आती है, ईमान की बात आती है, अक्सर और बेशतर आप देखेंगे वहां पर तवक्कल की इबादत आती है। इय्याका नअबुदु, ए अल्लाह मैं तेरी ही इबादत करता हूं, व इय्याका नस्तईन, और मैं तुझी पर तवक्कल करता हूं, तुझी से मदद चाहता हूं, मदद चाहता हूं यानी तुझसे ही तवक्कल करता हूं। तो एक दाई का यह अंदाज बताया गया आयत नंबर 72। फिर अगर तुम हक से फिर जाओ, अब यह हक है और वाकई यह बहुत बड़ा हक है कि इतना बड़ा चैलेंज किया गया कि तुम सब मिलकर के मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते क्योंकि मैं अल्लाह रब्बुल इज्जत पर तवक्कल करता हूं और वो जब तक नहीं चाहेगा दुनिया की कोई चीज कुछ नहीं कर सकती। और इसी बात की दावत है कि करने वाली जात अल्लाह की है, पूरी दुनिया मिलकर के ना नफा कर सकती ना नुकसान कर सकती। और जब ये चैलेंज कर दिया गया और उन्होंने अपने बातिल माबूद को भी जाकर के अर्जी पेश कर दी कि ये आपके खिलाफ ऐसा ऐसा कर रहे हैं, इन्हें खत्म कर दो, इन्हें तबाह कर दो, बर्बाद कर दो, लेकिन कुछ भी नहीं हो पाया, ये खुली हुई निशानी इनको मिल गई, इनको हकीकत की पता चल गया कि हम जो है अंधविश्वास में जी रहे हैं, हम जिसको माबूद समझ रहे हैं असल में तो वो कुछ भी नहीं है, हम जिसको हाजिर तबा मुश्किल कुशा समझ रहे असल में वो कुछ नहीं है, करने वाली जात तो वो नीले गगन का स्वामी है, वो सारी कायनात का खालिक मालिक और राजिक है, वो है अच्छा और बुरा करने वाला। तो ये हकीकत आ जाने के बाद फिर अगर तुम्हें हक से फिर जाओ तो मैंने तुमसे किसी उजरत का सवाल नहीं किया। फिर एक और अंदाज में उनके दिमाग को या दिल को जो है ना झंझोड़ा जा रहा है। देखिए क्या प्यारे अंदाज अल्लाह रब्बुल इज्जत और अल्फाज लेकर के आता है जो वाकई दिल के अंदर दिल को मुतासिर करते हैं, दिल के अंदर रिक्कत पैदा करते हैं, दिल को हिला करके रख देते हैं। अब अंबिया दूसरे अंदाज में बयान कर रहे हैं कि अगर हक आ जाने के बाद भी तुम इनकार करते हो तो मैंने तो तुमसे कोई उज्र का सवाल ही नहीं किया, उज्र का सवाल नहीं किया, यानी मैं जो दिन और रात तुमको दावत दे रहा हूं, ये नूह अलैहिस्सलाम ने 950 साल दावत दी है इस अंदाज में, इस चैलेंज के साथ
950 साल कम नहीं होते, और उस 950 साल की का रिटर्न क्या चाहिए इनको, उसको बयान कर रहे हैं कि हक आ जाने के बाद भी तुम अगर इनकार करते हो तो सुन लो, मैं तुमसे कोई उजरत का सवाल नहीं करता कि तुम मेरी उजरत क्या चीज होती है। उजरत होती है कि तुम मुझे कोई फीस दे दो, इसकी कोई पैसे दे दो, मुझे घर दे दो, मेरे को रहने के लिए दे दो, मुझे इज्जत दे दो। न इज्जत का सवाल, न दौलत का सवाल, न शोहरत, किसी चीज का मैं तुमसे सवाल नहीं करता। सुभान अल्लाह। एक नबी के अंदर और एक दाई के अंदर जब तक ये सिफत नहीं, नबी के अंदर तो खैर होती है, हम जब दाई बन रहे हैं तो हमारे अंदर ये सिफत का आना लाजमी जरूरी है। ये दाई के औसाफ यहां बताए गए, दो औसाफ, दो सिफत। पहली सिफत कि हम काम किसके लिए कर रहे हैं, किसका काम कर रहे हैं, अल्लाह का काम कर रहे हैं, अल्लाह की रजा के लिए कर रहे हैं, तो फिर मखलूक से इज्जत की का भूखा होना कि वो मेरी इज्जत नहीं कर रहा, मैं इतने सालों से उसको पढ़ा रहा हूं, समझा रहा हूं, सिखा रहा हूं, मैंने उसको आलिम बना दिया लेकिन उसने मेरी बेइज्जती कर दिया, तो गोया कि आपने अपने सारे अज्र को बर्बाद कर दिया। क्योंकि अज्र की उम्मीद आपको अपने स्टूडेंट से, अपने शागिर्द से या अपने मधु से हो गई। अल्लाह हम सबको महफूज रखे इससे। दूसरा, दौलत की भी उनसे हमें भूख नहीं होना। हम काम किसके लिए कर रहे हैं तो फिर पेमेंट भी उसी से लेंगे। जब हम काम अल्लाह के लिए कर रहे हैं तो वो देगा हमको। बदतमीज कौम यहूदी, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बनी इसराइल, बदतमीज कौम बनी इसराइल, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उन्हें मनोसलवा नाजिल कर दिया। अल्लाह हर चीज पर कादिर है और इसी की तो दावत है, जरूरत का पूरा करने वाला जो अल्लाह है। तो एक दाई के अंदर यह सिफत कि ना उससे इज्जत की भूख हो उसे और ना उससे दौलत की भूख हो, वो काम अल्लाह के लिए कर रहे हैं और अल्लाह रब्बुल इज्जत से बेहतर रज़ाक और अल्लाह ही रज़ाक है। ये दावत तो इसी के लेकर के उठा है। इज्जत और जिल्लत तो अल्लाह देगा, रिस्क तो अल्लाह देगा, और अगर उसकी किसी रईस आदमी के ऊपर नजर है तो वो कॉल और फेल के अंदर झूठा है। वो कह रहा है कि इज्जत और जिल्लत और रिस्क अल्लाह देगा, लेकिन उसका खुद यकीन जो है वो सरदारों पर और बड़े लोगों पर बना हुआ। अल्लाह हम सबको महफूज रखे और अल्लाह रब्बुल इज्जत पर कामिल यकीन, कामिल एतमाद और कामिल तवक्कल अता फरमाए। तो यहां पे मूसा नूह अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैंने तो तवक्कल अल्लाह पे किया, अगर तुम हक की हक से फिर जाते हो, इनकार करते हो, तो मैंने तो तुमसे किसी अज्र का सवाल नहीं किया है, अगर तुम फिरोगे तो तुम्हारा ही नुकसान है, और मैंने तो तुमसे कुछ नहीं मांगा। और दूसरा, और इसी तरीके से सूरह यासीन की दूसरी रुकू में भी बताया गया है, फिर अज्र तो अल्लाह ही के, और मेरा अज्र तो अल्लाह ही के पास है। फिर और क्लियर कर दिया कि मैं तुमसे अज्र नहीं मांगता, मेरा अज्र तो अल्लाह के जिम्मे है, अल्लाह का काम कर रहा हूं, अल्लाह मुझे अता करेगा, और मुझे यह हुक्म दिया गया है कि मैं फरमाबरदारों में से हो जाऊं। दूसरा औसाफ एक दाई के, और नबी के तो ये हुआ करते हैं। सूरह यासीन के दूसरे रुकू में भी आप देख सकते हैं, वहां पर यही कहा गया कि मैं तुमसे, ये तुमसे कोई बदला नहीं चाहते कि तुम इज्जत करो दौलत, तो ये बदला नहीं चाहते, और ये जो कहते हैं उस पर अमल करते हैं। यहां पर भी बताया गया, और मुझे ये हुक्म दिया गया है कि मैं फरमाबरदारों में से हो जाऊं, मतलब जो हुक्म मैं तुम्हें दे रहा हूं उसकी इताअत में खुद करने का मुझे हुक्म दिया गया है, मैं उसकी इताअत करता हूं। सुभान अल्लाह। तो ये दो औसाफ हमारे अंदर आना जरूरी है कि हम बेगरज होकर के सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज्जत से उम्मीद के लिए काम करें, और दूसरा जो हम कहते हैं उस पर हमारा अमल हो, हमारे अंदर वो चीज आए। अल्लाह हम सब के अंदर वो दाखिल फरमाए, आमीन या रब्बुल आलमीन। आयत नंबर 73, फिर उन्होंने उसे झुटला दिया तो हमने उसे और उनको निजात दी जो उसके साथ कश्ती में सवार हुए। इस छोटी सी बात के अंदर 950 साल गुजर गए। इस अंदाज से नूह अलैहिस्सलाम दिन और रात, दूसरी जगह अल्लाह ने फरमाया कि नूह दिन और रात अल्लाह रब्बुल इज्जत की वहदानियत की तरफ, अल्लाह रब्बुल इज्जत के दीन की तरफ, अल्लाह रब्बुल इज्जत की वही की तरफ लोगों को बुलाते रहे, लेकिन बहुत थोड़े लोग थे जिन्होंने ईमान लाए। और जब इनका आखिरी वक्त आ गया तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हुक्म दिया कि नूह कश्ती बनाओ। नूह अलैहिस्सलाम भी रेगिस्तान में कश्ती बना रहे,
और लोग देखने वाले हंस रहे हैं कि रेगिस्तान में कश्ती चलाएगा। हम कहते थे ना ये पागल हो गए, दीवाने हो गए, मजनू हो गए। ये इसका सबूत है कि रेगिस्तान में इतनी बड़ी कश्ती, कितनी बड़ी कश्ती थी कि नीचे जानवर, बीच में इंसान और ऊपर परिंदे, इतनी बड़ी कश्ती बना रहे। अब ये कश्ती जब बन गई और पानी आना शुरू हुआ तो नूह अलैहिस्सलाम ने अपने साथियों से कहा, ईमान वालों से, इसमें दाखिल हो जाओ, इसमें सवार हो जाओ। तो जो मुती और फरमाबरदार थे उन्होंने कुछ नहीं सोचा कि हम घर के ऊपर चढ़ जाते हैं, पेड़ के ऊपर चढ़ जाते हैं, पहाड़ पर चढ़ जाते हैं, कुछ नहीं। वक्त के नबी का हुक्म है बगैर कुछ सोचे समझे इताअत करना है। समय न वाता, हमने सुना और इताअत की, बस चढ़ गए उसमें। लेकिन जो दूसरे लोग थे उनके जहन में यही बात चल रही थी, जैसे आज हमारे यहां पानी भरना अगर शुरू हो जाए तो हम क्या सोचेंगे कि चलो छत के ऊपर चढ़ जाते हैं, पहाड़ पे चढ़ जाते हैं, दूसरी जगह चले जाते हैं। तो ऐसे ही उन्होंने सोचा कि नबी की बात को इनकार किया, इनकार किया, और हालत यह हुई कि पूरी दुनिया इस बात को आज जानती है कि एक वक्त जमीन के ऊपर ऐसा गुजरा है कि सारी की सारी जमीन डूब चुकी थी पानी में। बचे सिर्फ वो लोग थे जो उस कश्ती में सवार थे, और कश्ती के ताल्लुक से हर मजहब के अंदर अलग अलग अंदाज से बयान किया गया कि हां एक कश्ती थी। मनुस्मृति में या सनातन धर्म के अंदर भी आप उसको देख सकते हैं कि हां एक कश्ती थी जिसमें लोग सवार हुए थे, वही लोग बचे और वही जानवर बचे, वही परिंदे बचे, और उसी से फिर से दुनिया आबाद हुई। तो वो जो मुती और फरमाबरदार लोग नूह अलैहिस्सलाम के साथ बैठे थे वो उन्हीं की हम वंशज हैं, उन्हीं की हम औलाद हैं, वही फरमाबरदार लोगों की औलाद। तो हमें चाहिए कि हम भी वैसे ही फरमाबरदार रहे जैसे हमारे पूर्वज हैं या फिर पीछे के लोग हैं। फिर उन्होंने उसे झुटलाया तो हमने उसे और उन लोगों को निजात दी जो उसके साथ कश्ती में सवार हुए। तो क्या पता चला कि अल्लाह रब्बुल इज्जत वक्त के नबी को और उनके साथ ईमान लाने वालों को बचा लेता है, कश्ती में बिठा करके बचाए, या गांव से बाहर निकाल करके, शहर से बाहर निकाल करके बचाए, या किसी गार के अंदर रख करके, किसी गुफा के अंदर रख करके बचाए। यह अल्लाह के जिम्मे है कि अल्लाह ईमान वालों को बचाता है और नाफरमानों को निस्त नाबूद कर देता है, तहस नहस कर देता है, तहोबाला कर देता है। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इनको डुबा डुबा करके पूरी दुनिया को खत्म कर दिया। और हमने, और ये अजाब के आने की वजह क्या थी और नूह अलैहिस्सलाम के आने की वजह क्या थी, नूह अलैहिस्सलाम को पहुंचाया इसलिए गया था क्योंकि उस वक्त तक शिर्क शुरू हो चुका था। शिर्क को खत्म करने के लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नूह अलैहिस्सलाम को पहुंचाया था। फिर उन्होंने उसे आयत, और हमने उन्हें उनका जानशीन बनाया। अब ये एक कौम खत्म हो गई, अब ये दुनिया के ऊपर फिर से इनकी कश्ती पहुंची जब पानी रुक गया और पानी निकल गया, तो जब जो जमीन खुश्क बची वहां पर ये लोग आबाद हुए और इनको दुनिया का वारिस बना दिया गया। यही मालिक कहलाएंगे अब दुनिया के, ये कश्ती वाले, तो इनको अब वारिस बना दिया गया। क्यों? अब इन्हें आजमाना है। पहले उन्हें आजमाया गया था दुनिया दे करके, अब इन्हें दुनिया दे करके आजमाया जा रहा है। जैसे हमारे पूर्वजों को, हमारे दादा परदादा को पहले मालिक बनाया गया था, उन्हें आजमाया गया था, अब हमें मालिक बनाया गया, हमें आजमाया जा रहा है। तो अल्लाह फरमाता है और हमने उनका, उनको जानशीन बनाया, अब उसके बाद इनको अधिकार दिया, और हमने उन लोगों को गर्क कर दिया जिन्होंने हमारी आयत को झुटलाया था। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत की आयत को, अल्लाह की वही को, अल्लाह के दीन को झुटलाने वालों का, अल्लाह के नबी को झुटलाने वालों का अंजाम यही होता है। आखिर में अल्लाह फरमाता है फिर ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, देखिए उन लोगों का कैसा अंजाम हुआ जिन्हें डराया गया था। ये मक्का के मुशरिकों को समझाया गया इस अंदाज में, इस वाक्य से मुशरिकीन मक्का को डराया जा रहा है कि तुमने देखा है एक वक्त ऐसा गुजर चुका है कि अंबिया की नाफरमानी करने वालों को किस तरीके से तहबाला किया गया। तुम भी आज नबी को पहचान रहे हो और उसके बाद तकब्बुर कर रहे हो, उसके बाद इनकार कर रहे हो, तुम्हारा भी अंजाम यही होना है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी अंदाज वही था कि तुम जो कर सकते हो, जितनी प्लानिंग कर सकते हो कर लो, अल्लाह के अलावा जिसको तुम बुला सकते हो सबको बुला लो, और अचानक मुझ पर हमला करो, मुझे संभलने का मौका मत देना।
मेरा कुछ नहीं हो सकता, वही होगा जो अल्लाह रब्बुल इज्जत करेगा। 13 साल तक नबी मुकर्रम इसी तरीके से अल्लाह रब्बुल इज्जत की वहदानियत को लोगों तक पहुंचाते रहे। ये इसके बाद आयत नंबर 74, फिर हमने उसे नूह को के बाद कई रसूल उनकी अपनी अपनी कौम की तरफ भेजे। अब आबादी शुरू हुई, अलग अलग कौमें बनना शुरू हुई, अलग अलग खानदान और कबीले बनना शुरू हुए, और हर कौम के अंदर, हर कबीले के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने वक्तन फवक्तन, यानी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपनी मशियत के एतबार से हर दौर में अंबियाओं का नुजूल शुरू किया। यहां पर फरमाया, चुनांचे वो उनके पास वाज़े दलाइल लेकर आए। तो नबी जब भी आए तो दलील के साथ आए। सुभान अल्लाह, नबी को भी अल्लाह रब्बुल इज्जत क्या फरमा रहा है, वाज़े दलाइल के साथ आए। तो क्या हम दलील के साथ ना जाएं? हमें दलील को लेकर के जाने की जरूरत नहीं। आगे और इसका खुलासा होगा कि हम किस तरीके से जाएंगे। चुनांचे वो उनके पास वाज़े दलाइल लेकर गए। क्या दलील थी? अल्लाह रब्बुल इज्जत की वही और मौजज़ात। तो फिर भी ना हुआ कि वो इस हिदायत पर ईमान लाते जिसे वो पहचान चुके थे, झुटला चुके थे। मतलब ऐसा ना हुआ कि वो ईमान लाते जिसे उन्होंने पहले ही झुटला दिया था। सूरह अनाम की आयत नंबर 110 के अंदर भी इसकी तफसीर होती है, और हम उनके दिलों और आंखों पर को फेर देते हैं जिस तरह ये पहली बार इस पर ईमान नहीं लाए थे। तो जब जिस दौर में अल्लाह ने नबियों को पहुंचाया और इन्होंने इनकार किया, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उन इनकार की वजह से उनके दिल को पलटा दिया, मतलब हिदायत से उनको महरूम कर दिया। देखिए आप, तो फिर भी ना हुआ कि वो इस हिदायत पर ईमान ले आते जिसे वो पहले झुटला चुके थे। तो पहले हकीकत हमारे पास आए, दलील आए, अल्लाह रब्बुल इज्जत की मार्फत, अल्लाह रब्बुल इज्जत की वही आए, अल्लाह के नबी की हदीस आए, और अगर हमने इनकार कर दिया तो यहां पे बताया जा रहा है कि इन्होंने इनकार किया था, इसलिए अब ईमान ये ला लें ऐसा नहीं हो सकता। अल्लाह हमें महफूज रखे, इनकार करने से महफूज रखे, कहीं ऐसा ना हो कि हम इनकार करें और फिर हमसे हिदायत छीन ली जाए। फिर साहब देखें, तो फिर भी ना हुआ कि वो उस हिदायत पर ईमान लाते, ऐसा ना हुआ कि वो ईमान लाते, मतलब वो ईमान लाने की तौफीक उनसे खत्म कर दी गई। क्यों हुआ ऐसा? जिसे वो पहले झुटला चुके हैं, क्योंकि वो झुटला चुके थे, नबी को झुटला चुके थे, कुरान को झुटला चुके थे। तो जब झुटला दिए तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने भी फिर हिदायत को छीन लिया, जैसे सूरह अनाम की आयत नंबर 110 में फरमाया, और हम उनके दिलों और आंखों पर पर्दा, आंखों को फेर देते हैं जिस तरह ये पहली बार इस पर ईमान नहीं लाए थे। तो जब ईमान नहीं लाएंगे तो अल्लाह रब्बुल इज्जत भी पर्दा लगा देता है या दिल में मोहर लगा देता है, फिर हक बात भी समझ में नहीं आती, हक बात भी दिल के अंदर और नहीं उतरती। अल्लाह हमें महफूज रखे। इसी तरह हम हद से गुजर जाने वालों के दिलों पर मोहर लगा देते हैं। यह हद से गुजरना है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत की वहदानियत को पहचानने के बाद इनकार करें, नबी को पहचानने के बाद, कुरान को पहचानने के बाद इनकार करें, हक बात को पहचानने के बाद इनकार करें, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ऐसी जालिम कौम को हिदायत नहीं देता। आयत नंबर 75, फिर उसके बाद हमने मूसा, अब यहां पे नूह अलैहिस्सलाम और उनके बाद कई अंबियाओं का जिक्र खत्म हुआ। यहां से एक जलील कद्र पैगंबर जिनको हमारे सामने आइडियल बना करके कुरान में बारहा लाया गया, कई जगह लाया गया, और इनके भी जिंदगी के हालात वैसे ही थे जैसे मक्का के हालात थे, जैसे हमारे हालात हैं। मूसा अलैहिस्सलाम के अगर हालात को आप गौर करें तो आपको पता चलेगा कि यही हालात कमोबेश हमारी जिंदगियों में भी आते चले आ रहे हैं। फिर उसके बाद हमारी यानी उम्मत मोहम्मदिया की जिंदगी में, फिर उसके बाद हमने मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम को अपनी आयतों के साथ फिरौन और उसकी कौम के सरदारों की तरफ भेजा। तीन अहम बात पता चली। मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने भेजा, नबी को, मूसा और हारून अलैहिस्सलाम को, और मूसा अलैहिस्सलाम ने मांगा था हारून अलैहिस्सलाम को कि मैं दावत का काम करने के लिए जा रहा हूं, अल्लाह तेरी वहदानियत को लोगों तक पहुंचाने के लिए जा रहा हूं, मेरी कमर कस दे
मुझे एक सपोर्टर दे दे, मुझे एक साथी दे दे, मेरे भाई हारून को उसको भी तू नुबुव्वत दे दे, उसको भी तू हिदायत दे दे। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने दाई की दुआ को कबूल किया और उन्हें एक ऐसा मजबूत साथी दिया जो हमेशा उनके साथ खड़े हुए थे हर मोड़ पर हर दौर पर। और जब ये दोनों नबी बन गए तो क्या नबी बना करके इनको पहुंचा दिया गया कि जाएं आप अपने लॉजिक से, अपने मंतिक से, अपने अंदाज में जैसा चाहे वैसा दे? जबकि नबी है, नबी क्यों? नबी तो अपने तरफ से कहते ही नहीं, वो तो वही के मुताबिक कह रहे हैं। अब हमारे लिए क्या चीज जरूरी है? यहां पे नबी को मुकल्लफ किया गया कि हमारी आयतों के साथ फिरौन के पास जाओ, और हम किससे कहानी लेकर के चले जाएं? हम अपने अफसाने लेकर के चले जाएं, हम अपना लॉजिक लेकर के चले जाएं, हम अपने अंदाज लेकर के चले जाएं? क्या ये मुनासिब है? जब नबी को मुकल्लफ किया गया, और 17 जगह आप देखेंगे कि नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी कहा गया कि नबी मुकर्रम इन्हें कुरान सुनाइए, तो ये सबसे कीमती बात पता चली कि जब हम किसी कौम की तरफ किसी को हिदायत, अगर हम चाहते हैं कि उसको हिदायत मिल जाए, तो हमें चाहिए कि हम जाकर के उसको कुरान सुनाएं। कुरान दिन के अंदर रिक्कत पैदा करता है ना, कुरान मुतासर करता है ना दिल को। हिदायत की किताब तो कुरान है। तो यहां पर फिर से देखते हैं, फिर उसके बाद हमने मूसा और हारून को अपनी आयतों के साथ फिरौन और उसकी कौम के सरदारों की तरफ भेजा, आयतों के साथ, निशानियों के साथ। और निशानी में मौजजा भी आ गया, कुरान भी, वो जो वही थी उनके पास वो भी आ गई, और सरदारों के पास। तो अंबिया की एक सुन्नत ये भी पता चली कि वो जब जाया करते थे तो सरदारों के पास जाया करते थे। तो सरदार अगर समझ जाए तो फिर पूरी कौम समझ जाती है, उनकी रहमाते हैं जो लोग हैं वो समझ जाते हैं। और अगर सरदार ना भी समझे तो उस लेवल पे जाकर के जब आप दावत देंगे तो उनके मातहत जो लोग हैं वो उस दावत को वैसे ही कबूल कर सुन लेंगे, और बात एकदम से फिर फैल जाएगी। आपका काम जो है वो बहुत आसान हो जाएगा अगर आप सरदार को पहले दावत देते हैं। तो मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम पहले सरदारों के पास गए, और सरदारों के भी सरदार उस वक्त का जो फिरौन था उसके पास गए। तो उन्होंने कहा, अब जब दावत पेश की मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम ने, तो उसका रिप्लाई वो क्या देते हैं? उन्होंने कहा, उन्होंने तकबुर किया। तकबुर क्या होता है? घमंड, गुरूर किया, अपने आप को बड़ा समझा अपने आप को। और ये बीमारी जो है ना अक्सर बेशतर के अंदर होती है। हम खुद भी अपना जायजा लेते रहे, कभी बैठ करके सोचे सबसे बेहतर कौन, तो आपके जहन में ये बात आएगी अक्सर बेशतर के। अल्लाह ना करे कि हम में कोई ऐसा हो कि मैं सबसे बेहतर। अपने जो जितने भी मिलने वाले हैं दोस्त अहबाब रिश्तेदार हैं उनको सबको गौर करिए और अपने आप को गौर करिए, तो अंदर से बात आएगी मैं सबसे बेहतर, ये गुमान। जबकि बेहतर कौन, वो तो अल्लाह बेहतर जानता है, अल्लाह ही जानने वाला है। तो ये तकब्बुर जब अंदर आ जाता है कि मैं फला हूं, तो इस ये जब तकब्बुर आता है तो ये अकल के ऊपर पर्दा लगा देता है। इबलीस को भी यही हुआ था कि मैं बेहतर हूं, ऐसा पर्दा लगा उसके दिमाग पर कि अल्लाह रब्बुल इज्जत से के हुक्म का उसने इनकार किया और हमेशा हमेश के लिए वो जालिमों में शुमार हो गया। ऐसा पर्दा लगा कि फिर उसने तौबा भी नहीं किया और मोहलत मांग ली, मुझे कयामत तक की मोहलत है, मैं इस बंदों को जो है बहकाता रहूंगा। तो इनका तकब्बुर हुआ, और तकब्बुर के बाद फिर अब अंजाम खराब होना शुरू हो रहा है इनका। तकब्बुर किया और वो मुजरिम लोग थे, तो तकब्बुर करने वाला मुजरिम होता है। फिर जब उनके पास हमारे तरफ से हक आ गया तो उन्होंने कहा, हक आ गया यानी हक की मार्फत भी उनको हो गई, हक की पहचान भी हो गई। आ गया तो उन्होंने कहा, इसकी मैं दलील भी अभी दूंगा कि उनको हक की मार्फत कैसे हुई थी। आ गया तो उन्होंने कहा, बेशक ये तो यकीनन खुला जादू है। अब अपने तकब्बुर को बचाने के लिए, अपने घमंड को कायम रखने के लिए, अपनी अना को कायम रखने के लिए, ये नबी की बात को, वही को, अल्लाह रब्बुल इज्जत के दीन और शरीयत को जादू कहने लगे। जबकि हक को जानते थे। सूरह नमल आयत नंबर 14 के अंदर आप देख सकते हैं, सूरह नमल आयत नंबर 14 में अल्लाह ने फरमाया, और नू ने और सॉरी और उन्होंने जुल्म और गुरूर की वजह से
उनका इनकार किया और उन्होंने जुल्म और गुरूर की वजह से उनका इनकार किया, हालांकि उनके दिलों ने उसको तस्लीम कर लिया था, दिल ने तस्लीम कर लिया था कि मूसा अल्लाह के नबी हैं और ये जो असा है ये जादू नहीं है, ये अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से मौजज़ा है। वो इस बात को समझ चुके थे, जान चुके थे, लेकिन उसके बाद भी ये अपने अना को बचाने के लिए, अपने मैं को बचाने के लिए नबी के बात को जादू कहते हैं। तो तकब्बुर की वजह से क्यों मूसा अलैहिस्सलाम को क्या कहकर के इन्होंने इनकार किया? नंबर एक, तकब्बुर की वजह से उन्होंने झूठा ये कहा, जादू है कर कहा, और मूसा ने कहा क्या तुम हक के बारे में ये कहते हो जब वो तुम्हारे पास आ गया, तुम हक के बारे में ये कहते हो जबकि वो हक तुम्हारे पास आ गया, क्या ये जादू है? मूसा अलैहिस्सलाम उनसे सवाल करते हैं, क्या ये जादू है? जादू दिखता है तुमको, जादू समझ में आता है क्या जादू? हालांकि जादूगर फलाह नहीं पाते, जादूगर कामयाब नहीं होते, क्या तुम्हें नहीं पता इस बात को? उन्होंने कहा, अब उसके जवाब फिर देते हैं, मतलब इनकार का, इनकार की वजह दूसरी बताई जा रही। उन्होंने कहा क्या तू हमारे पास आया है कि हमें उस तरीके से फेर दे जिस पर हमने अपने बाप दादा को पाया? दूसरी वजह ईमान न लाने की, इताअत न करने की, नबी की फर्माबरदारी, अल्लाह की वही की फर्माबरदारी न करने की दूसरी वजह क्या बताते? कि हमने अपने बाप दादा को इसी पर पाया। आज भी हम देखें जहां जहां पर भी हम नाफरमानी करते हैं उसके पीछे यही हमारे पास एक लंगड़ा लूला जो है उज्र हुआ करता है, बहाना हुआ करता है कि हमारे बाप दादा इस पे चल रहे थे, हम भी इसी पे चलेंगे। तो दूसरी बात उन्होंने ये कही। तीसरा, और तुम दोनों के लिए जमीन में इख्तदार हो, मतलब हम अपने बाप दादा को छोड़ दें और तुमको सरदार मान लें, जमीन का इख्तदार तुमको दे दें, मूसा और हारून तुमको दे दें, ऐसा कहकर के इन्होंने इनकार किया, जबकि हम तुम दोनों पर ईमान लाने वाले नहीं है। अब तीसरा उन्होंने इनकार किया कि हम तो ईमान वाले ही लाने वाले ही नहीं है, तुम कितनी ही मार्फत की बात हमको समझा दो, सुना दो और कितने ही मौजदे दिखा दो, हम ईमान लाने वाले नहीं है। इसके बाद यहां पर एक चीज और काबिल गौर है, औलाद की तरबियत के ताल्लुक से। अक्सर और बेशतर आप देखेंगे कि आयतों के अंदर यही बात आती है, ना मानने की वजह वो यही बताते हैं कि हमने अपने बाप दादा को इस अमल पर पाया, हम यही करेंगे। तो बच्चों के किरदार के अंदर मां बाप का किरदार छुपा हुआ होता है, हम जैसे होंगे उसी अमल पे हमारी औलाद होगी। अगर हम बच्चों की अच्छी तरबियत चाहते तो हमें वैसा बनना होगा, हम वैसा बनेंगे तो हमारे बच्चे ये कहेंगे कि हमने अपने बाप दादा को इस चीज पे पाया, हम इसी पे रहेंगे। अल्लाह हम सबको तौफीक दे। आगे देखते हैं आयत नंबर 79। और फिरौन ने कहा, जब मूसा अलैहिस्सलाम ने दावत पेश की वहदानियत की तौहीद की, तो फिरौन ने इनकार कर दिया ये कह करके कि ये तो जादू है और तुम तो हम तो अपने बाप दादा के दीन पे रहेंगे और हम तो ईमान लाने वाले हैं नहीं। और उसके बाद छोड़ा नहीं, उसके बाद इस वही की शमा को, अल्लाह रब्बुल इज्जत के दीन को खत्म करने के लिए प्लानिंग करना वो शुरू कर रहा है। देखिए जब आदमी का दिल बदलता है हिदायत से, जब वो दूर होता है तो वो किस हद तक जाता है, वो अल्लाह से बगावत करने पे उतर आया। और मुशरिकीन मक्का ये सारी बातें सुन रहे हैं कि तुम भी कमोबेश वही कर रहे हो। नबी मुकर्रम को पहचान लेने के बाद, जान लेने के बाद उनका इनकार कर रहे हो और जादूगर कह रहे हो और यही कह रहे हो कि हम अपने बाप दादा के दीन पे होंगे और यही कह रहे हो कि मोहम्मद तुम किसी तरीके से भी समझा लो, हम तो ईमान लाने वाले नहीं। और यही तुम कर रहे हो कि इस शमा को, इस नूर को अपनी फूक से बुझाना चाहते हो। अल्लाह ने खुद फरमाया कि ये मेरे नूर को अपनी फूक से बुझाना चाहते, मतलब पूरी दुनिया की ताकत को अल्लाह ने फूका। वाकई अल्लाह के सामने क्या हैसियत है इस बातिल ताकत की। तो फिरौन भी अब चाले चल रहा है और प्लानिंग कर रहा है मूसा अलैहिस्सलाम को और आपके इस दीन को खत्म करने की। और फिरौन ने कहा तो मेरे पास हर माहिर जादूगर
को ले आओ, यानी मूसा अलैहिस्सलाम और जादूगरों के मुकाबले का किस्सा जो यहां पे बयान किया जा रहा है, ये सूरह आराफ में बहुत तफसील से हम पढ़ करके आ चुके, जैसे यहां पर भी है सूरह यूनुस के अंदर, और सूरह ताहा में भी आपको ये जिक्र मिलेगा, और सूरह शौरा में भी आपको जिक्र मिलेगा, सूरह ताहा, सूरह शौरा, सूरह यूनुस और सूरह आराफ। यहां पे जिस निस्बत से बात की जा रही है, मैं सिर्फ उस पर रोशनी डालते हुए आगे चलने की कोशिश करूंगा, अल्लाह मुझे तौफीक दे। और फिर उन्होंने कहा तुम मेरे पास हर माहिर जादूगरों को ले आओ। अब पूरी दुनिया में ऐलान किया गया और दुनिया के जादूगर इकट्ठा हो रहे हैं। क्या पता चला आपको सरदार के पास जाने का फायदा, कि अब एक एक गांव में एक एक शहर में जाने की जरूरत नहीं पड़ रही मूसा अलैहिस्सलाम को, स्टेज खुद सजा रहा है फिरौन। ये है अल्लाह की कुदरत, वो जब दावत देने पे आ जाए तो अपने दुश्मनों से काम कराता है। जैसे इस्तेमा होता है तो हम गांव गांव जाकर के, घरों घर जाकर के लोगों को इकट्ठा करते हैं, फला आलिम आ रहे हैं, वो बात नसीहत करेंगे, चलो चलो, और स्टेज में भी लाखों रुपए हम खर्च करते हैं। ये सारे काम कौन कर रहा है? फिरौन कर रहा है, बुलाने भी वही रहा है और तैयारी भी उसी चल रही है। और आने के बाद बयान कौन करेंगे? अल्लाहु अकबर, ये अल्लाह की शान है। फिरौन के घर में अपने अपने दुश्मन और मूसा के दुश्मन के घर के अंदर मूसा अलैहिस्सलाम को परवान चढ़ाया, वहां परवरिश किया। अब मूसा अलैहिस्सलाम की दावत के लिए भी फिरौन को चुन रहा है। एक बात यहां पे गौर करने की है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने दीन का काम फिरौन से ले रहा है, तो हम गुरूर ना करें कि अल्लाह हमसे काम ले रहा है। हम अपने इखलास को जांचते रहें, हम अपने तकवे को, अपने ईमान को जांचते रहें। अल्लाह काम ले रहा है इसका यह मतलब नहीं कि अल्लाह खुश है। हम ये भी देखें कि हम मुखलिस हैं या नहीं है, वरना वो मुस्लिम शरीफ की हदीस कि सबसे पहले जिसका हिसाब होगा एक शहीद होगा और दूसरा आलिम आएगा, और उससे पूछा जाएगा तो वो कहेगा कि मैं दिन रात तेरे दीन को सीखता था, लोगों को सिखाता रहता था। अल्लाह कहेगा कि मेरी रजा के लिए नहीं किया, नीयत दिखा देगा अल्लाह कि दुनिया के लिए किया था तुमने और दुनिया तुझे मिल गई, इज्जत के लिए किया था इज्जत मिल गई, शहरत के लिए किया था शहरत मिल गई। तो यहां पर हमें पता चला कि अल्लाह रब्बुल इज्जत जिससे चाहता है दीन का काम ले लेता है। ये जिसे मुंह के बल घसीटते हुए जहन्नम में डाला जाएगा, मुस्लिम शरीफ ने जो बताया हदीस, नबी करीम सल्लम ने जो फरमाया, तो इसने भी तो दीन का काम किया था। इखलास बहुत जरूरी है। अल्लाह रब्बुल इज्जत मेरे अंदर, हम सब के अंदर इखलास को पैदा कर दे कि हम सिर्फ अल्लाह की रजा के लिए काम करें, और ये उस वक्त तक नहीं हो सकता जब तक हम अल्लाह रब्बुल इज्जत की हमें मार्फत ना हो जाए, अल्लाह की पहचान ना हो जाए। अल्लाह रब्बुल इज्जत की जब पहचान होगी तब उससे मोहब्बत होगी और उसके लिए फिर काम होगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत सबको तौफीक दे। तो यहां पर फिरौन ने अब लोगों को इकट्ठा करना और जादूगरों को इकट्ठा करना शुरू कर रहा है, और जादूगर भी इकट्ठा हो रहे हैं, लोग भी इकट्ठा हो रहे हैं, क्योंकि अब मुकाबला होने वाला है और सब इस गुमान के अंदर है कि जीत तो फिरौन की होगी। फिर जब तमाम जादूगर आ गए, आयत नंबर इसके बाद आयत नंबर, फिर जब तमाम जादूगर आ गए तो उनसे मूसा ने कहा डालो जो कुछ तुम डालने वाले हो, मतलब तुम अपनी जो चीज है, अपनी जो बात है वो पेश कर दो, अपना जो जादू है तुम्हारे पास वो पेश कर दो। पहले सामने वाले को मौका दे दिए। क्या इसके अंदर हिकमत है? बहुत सारी हिकमतें होगी। मूसा अलैहिस्सलाम का अपना अमल है, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान में जिक्र किया। एक बात मुझे जो समझ में आई कि जब बातें सामने होता है तो हक की मार्फत हो जाती है, जब झूठ सामने हो तो सच का अंदाजा लगता है, जब नकली चीज सामने हो तो असली चीज समझ में आ जाती है, असली चीज को परखने में देखने में वक्त नहीं लगता। तो अब ये नकली चीज सामने आ रही है, जादू सामने आ रहा है, और उसके बाद अल्लाह रब्बुल इज्जत का मौजज़ा सामने आएगा, अल्लाह का हुक्म सामने आएगा, अल्लाह की मार्फत सामने आएगी, तो बात वाज़ेह हो जाएगी। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि पहले तुम डाल दो ताकि दुनिया देख ले कि झूठ और सच के अंदर क्या फायदा होता है और क्या फर्क होता है। फिर जब उन्होंने डाला तो मूसा ने कहा जो कुछ तुमने लाए हो ये तो जादू है। यहां से क्या पता चला कि जादू होता है,
कुछ लोग ऐसा कहते हैं कोई जादू वादू नहीं, ये कुरान के खिलाफ है, ये अकीदे के खिलाफ बात है, ये दीन के खिलाफ बात है, जादू होता है। फिर उसके बाद क्या कहते हैं अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया, बेशक अल्लाह जादू, बेशक अल्लाह जल्द इसे बातिल कर देगा। अब दूसरी बात यह पता चली, पहली बात पता चली कि जादू होता है, लोग जादू करते हैं, क्योंकि जादू यहां पर किया, जादूगरों ने जादू किया और उससे मुतासिर मूसा अलैहिस्सलाम भी हुए। दलील सूरह नहल आयत नंबर 14, अल्लाह फरमाता है और उन्होंने जुल्म और गुरूर नहीं, सूरह नहल नहीं, इंशाअल्लाह आगे वो दलील आएगी उसमें बताऊंगा कि मूसा अलैहिस्सलाम भी उससे जब वो सांपों को देखे तो घबराए, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कहा कि डरो नहीं, तुम अपना असा डालो, मतलब उस जादू से मुतासिर हुए थे नबी। जादू होता है, उससे मुतासिर भी हम हो सकते हैं, लेकिन एक बहुत खास राज यहां पे खोला गया, वो क्या है, बेशक अल्लाह जल्द इसे बातिल कर देगा। ये बातिल हो जाता है और करता कौन है, अल्लाह रब्बुल इज्जत करता है। तो जादू कितना ही बड़ा क्यों ना हो, दुनिया के बड़े बड़े जादूगरों ने क्यों ना जादू कर दिए हो और उसको फिर वो काला जादू कह रहे हैं और फलाने जादू कह रहे हैं, वो सारे जादू क्यों ना कर दे, जादू से आप मुतासिर भी हो चुके हैं, लेकिन अल्लाह इसे जल्द बातिल कर देगा, अल्लाह करेगा, अब किसी और के पास भटकने की जरूरत नहीं, ईमान उस पर और तवक्कल उस पर, अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात पे, और उसके बारगाह में जब दुआ करेंगे, और दुआ क्या, सूरह फलक और सूरह नास दुआ ही, सूरह फातिहा आप पढ़े, अल्लाह की वहदानियत को इकरार करें सूरह आयतुल कुर्सी पढ़े और सूरह बकरा की आखिर दो आयतें पढ़े, काफी है इस जादू को खत्म कर देने के लिए, काफी है। इसी अल्लाह के हुक्म को मूसा अलैहिस्सलाम ने डाला था और सारे जादू को उसने निगल लिया एक ही बार में, ऐसा नहीं महीनों लग रहे हैं, एक ही बार, आपका ईमान स्ट्रांग है, आपका तवक्कल मजबूत है, बस इसको खत्म करने के लिए कोई वक्त नहीं, तो बेशक अल्लाह जल्द उसे बातिल कर देगा, बेशक अल्लाह फसाद करने वालों का काम नहीं संवारता। ये फसाद है, लोगों के अंदर जुदाई डालना, लोगों को जादू दिखाना या जादू के जोर पर उनको मुतासिर कर देना, उनको परेशान करना, ये जुल्म है और अल्लाह रब्बुल इज्जत जालिमों को फसाद है और फसाद करने वालों को अल्लाह रब्बुल इज्जत नहीं संवारता। आयत नंबर 82 के अंदर फरमाता है अल्लाह, और अल्लाह हक को अपने कलमात के साथ साबित करता है अगरचे मुजरिम लोग नापसंद करें। ये जो जादूगर है मुजरिम या मुशरिकीन कुफार, ये कितना ही नापसंद करें, जब हक सामने आएगा, अल्लाह का कलाम, नबी का फरमान और वो पाकीज़ा अकीदा, तो इसे खत्म होना होगा। असल में मामला अकीदे का है, आप आयतें पढ़ रहे हैं लेकिन क्या पढ़ रहे हैं आप खुद ही नहीं पता, सूरह फलक सूरह नास भी पढ़ रहे हैं, आयतुल कुर्सी में पढ़ रहे हैं, और शैतान जो है वो बना हुआ है, जादू बना हुआ है, वजह क्या है, उसकी वजह क्या है, क्योंकि हमारा वो अकीदा ही नहीं, हमारा वो कॉन्सेप्ट ही नहीं, हमारा वो सोच ही नहीं, हमारा वो ईमान ही नहीं। तो यहां पर अल्लाह फरमाता है और अल्लाह हक को अपने कलमात के साथ, अल्लाह के कलमात के साथ साबित करता है, हक साबित होता है और बातिल खत्म होता है, जब बातिल के सर के ऊपर हक की मार पड़ती है तो उसका सर पाश पाश हो जाता है। एक आयत का यह मफहूम है, तो जब हक आएगा तो ये जितना भी जादू है, जब फलक और नास आप पढ़ेंगे, जितना भी जादू है अल्लाह रब्बुल इज्जत के हुक्म से वो खत्म हो जाएगा इंशाल्लाह। और अल्लाह हक को अपने कलमात के साथ साबित करता है अगरचे मुजरिम लोग नापसंद ही करें। कितना वक्त हो चुका, एक दो आयत और लेते हैं। चुनांचे मूसा पर उसकी कौम के चंद नौजवानों के सिवा कोई भी ईमान न लाया। तो मूसा अलैहि सलाम ने जब ये बात रखी अपनी मौजदे दिखाए, तो जादूगर भी ईमान लाए और चंद फिरौनी में से भी लोगों ने ईमान लाया, और जो फिरौनी में से ईमान लाए थे अल्लाह ने उनको कहा कि चंद नौजवान ईमान लाए थे, और उसमें हजरत आसिया अलैहि सलाम भी है जो मौजद खातून में तरतीब के एतबार से पहले नंबर पर, दर्जात के एतबार से
میں نہیں کہہ رہا ترتیب کے اعتبار سے. تو یہ چار معزز خاتون میں سے ہیں جو فرعون کی بیوی تھی, مصر کی رانی تھی, سب سے بڑی عزت کے اوپر فائز تھی اور سب سے بڑی دولت مند عورتوں میں سے. اور ظاہر سی بات ہے کہ مصر کی رانی ہے مطلب خوبصورت بھی ہوگی, خوبصورتی بھی ہوگی, لیکن اس کے بعد بھی جب اللہ کی معرفت کسی کو ہو جاتی ہے, اللہ کی پہچان, اللہ سے محبت جب ہو جاتی ہے تو دنیا کی ہر چیز ٹھوکر ہو جاتی ہے. انہوں نے ساری بادشاہوں کو ٹھوکر مار دیا اور نتیجہ کیا ہوا, فرعون نے دھوپ کے اور ریگستان میں باندھ کر کے اور اپنے نوکروں سے ان کو پٹوانا شروع کر دیا اور اللہ رب العزت نے بھی ان کے مقام و مرتبے کو بڑھانا شروع کر دیا. بہرحال وہ ایک اس کو اس کی یہ تفسیر ہم پہلے پڑھ چکے ہیں. تو اس کے بعد دیکھتے ہیں فرعون اور اس کے درباریوں سے ڈرتے ہوئے, مطلب جو یہ نوجوان ایمان لے کر کے آئے تھے یہ فرعون سے اور فرعون کے درباریوں سے یعنی جو ادھیکاری تھے ان سے ڈرتے ہوئے, کہیں وہ انہیں فتنوں میں نہ ڈال دے, مطلب ان سے ڈرتے تھے یہ, اور چپکے چپکے انہوں نے ایمان لائے تھے اور چپکے چپکے گھر کے اندر عبادت کرتے تھے. اور بے شک فرعون سرزمین مصر میں سرکس بنا ہوا تھا اور بے شک وہ حد سے گزر جانے والوں میں سے تھا. آیت نمبر 84, اور موسیٰ نے کہا اے میری قوم اگر تم اللہ پر ایمان لائے ہو تو اس پر توکل کرو اگر تم فرما بردار ہو. سبحان اللہ. اب فرعون کا جو ہے غصہ اور زیادہ بڑھ گیا اور اس کے ادھیکاری اور زیادہ ان کے اوپر سخت ہو گئے مسلمانوں کے اوپر. حضرت آسیہ کو باندھ کر کے مارا جا رہا ہے, دوسرے جو لوگ ہیں وہ چھپ چھپ کر کے عبادت کر رہے ہیں, اور جو جادوگر جنہوں نے اس ایمان لے کر کے آئے تھے اب تو وہ ایمان والے بھائی ہو گئے ہمارے, تو ایمان والوں کو ایک ہاتھ کاٹ کر کے ایک پیر کاٹ کر کے ان کو سولی دے دی گئی. فرعون کا سختی بڑھتے چلے جا رہی ہے اور اس سختی کے دور میں موسیٰ علیہ السلام ان کو ایک وصیت اور نصیحت کر رہے. سبحان اللہ. وہ نصیحت اور وصیت کیا کر رہے ہیں؟ موسیٰ نے کہا اے میری قوم اگر تم اللہ پر ایمان لائے ہو تو اس پر توکل کرو اگر تم فرما بردار ہو, اگر تم مومن ہو, اگر تم مسلم ہو تو تمہیں ایمان کے ساتھ اللہ رب العزت کا توکل بھی رکھنا ہوگا. آپ نے دیکھے ایمان کے ساتھ توکل کا ذکر, عبادت کے ساتھ بھی توکل کا ذکر. چند آیتیں نوٹ کریں پھر اس کے بعد ہم بات کو اپنی ختم کریں گے. سورہ زمر آیت نمبر 36, کیا اللہ اپنے بندوں کو کافی نہیں ہے؟ مطلب کسی نے اللہ پر ایمان لے کر کے آ گیا, کیا اللہ اپنے بندوں پر کافی نہیں ہے؟ یہ اللہ خود سوال کر رہا ہے ہم سے کہ ساری کائنات کا خالق مالک جس کی شان یہ ہے کہ کن کہہ کر کے دنیا کو تباہ اور برباد کر دے اور بنا دے, وہ اللہ اپنے ایمان والے بندوں کے لیے کیا کافی نہیں ہے کیا؟ تو تم نے ایمان لایا تو تمہارا توکل ہونا چاہیے اللہ رب العزت کی ذات پر. سبحان اللہ. تو سورہ زمر آیت نمبر 36 میں اللہ فرماتا ہے, اسی طریقے سے سورہ طلاق آیت نمبر 3 کے اندر اللہ فرماتا ہے اور جو اللہ پر بھروسہ رکھے گا تو وہ اس کو کفایت کرے گا, یعنی اللہ اس کے لیے کافی ہو جائے گا. جو اللہ پر بھروسہ رکھ لے اللہ اس کے لیے کافی ہو گیا. ایک بہت پیارا واقعہ, وقت نہیں ہے تو بتاتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ایک دشمن تلوار لے کر کے کھڑا ہوا ہے اور کہتا ہے کہ محمد اب تجھے کون بچائے گا؟ نبی مکرم پورے اطمینان اور سکون سے کہتے ہیں مجھے اللہ بچائے گا. کام کیا وہ اس اطمینان اور سکون کو دیکھ کر کے, گر گئی اس کے ہاتھ سے تلوار. تو جو اللہ پر توکل کر لے اللہ اس کے لیے کافی ہو گیا. تو ہمیں ایمان لائے تو اب ہمارے اندر توکل ہونا چاہیے, اللہ پر یقین ہونا چاہیے. سورہ ہود آیت نمبر 123 کے اندر اللہ فرماتا ہے 123 کے اندر, چنانچہ آپ اس کی عبادت کریں اور اس پر بھروسہ کریں. آپ اس کی عبادت کریں اور اس پہ توکل کریں, بھروسہ کریں. اللہ سورہ ملک کی آیت نمبر 29 کے اندر اللہ فرماتا ہے, سورہ ملک آیت نمبر 29 کے اندر, کہہ دیجئے کہ وہ جو اللہ رحمان ہے ہم اس پر ایمان لائے اور اس پر ہم نے بھروسہ کر لیا ہے. سبحان اللہ. ہم نے اس پر ایمان لائے اور ہم نے اس پر بھروسہ کر لیا. یہ اعلان کر دیجئے آپ جو آپ کے پیچھے پلاننگ کر رہے ہیں ان سے کہیے کہ خوب کر لو پلاننگ, ہم نے تو توکل کر لیا اللہ رب العزت کی ذات پر. مجادلہ میں بھی اللہ فرماتا ہے, سوری سورہ مزمل کے آیت نمبر 9 کے اندر اللہ فرماتا ہے 9, اور اسی طریقے سے آپ اور اس طریقے سے آپ ایک اور سورت لکھ سکتے ہیں, سورہ فاتحہ میں بھی اللہ فرماتا ہے.
इयाक नअबुदु व इयाक नस्तईन, हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी पे तवक्कल है, तुझी से मदद चाहते हैं। मदद किससे चाहिए जाएगी? जिससे तवक्कल होगा। तो यहां पर मूसा अलैहिस्सलाम का ऐलान ऐसी सख्ती के दौर में, सख्ती आप समझ रहे कि जब फिरौन हारा तो उसने अपनी बीवी के ऊपर, आशिया के ऊपर भी, आसिया के ऊपर भी, और भी जो जादूगर थे उनके ऊपर जुल्म करना शुरू किया, जो ईमान वाले थे, सॉरी अब जादूगर नहीं कहलाएंगे, वो ईमान वालों पर जुल्म करना शुरू कर दिया। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा ए मेरी कौम, और बनी इसराइल के ऊपर भी अब सख्ती हो गई, बनी इसराइल भी अब कटघरे में आ चुकी है। तो मूसा अलैहिस्सलाम अपने कौम को कहते हैं ए मेरी कौम, अगर तुम अल्लाह पर ईमान लाए हो तो उस पर तवक्कल करो, अगर तुम फर्माबरदार यानी मोमिन हो। चुनांचे उन्होंने कहा हमने अल्लाह ही पर तवक्कल किया है, सुभान अल्लाह। फिर उन्होंने क्या कहा, यह बहुत कीमती बात है कि कौम ने भी फिर पलटा के कहा कि हमने अल्लाह पर तवक्कल किया, ए हमारे रब तो हमें जालिम कौम के हाथ आजमाइश में न डाल। क्या कहते हैं, हमने भी तवक्कल किया और ए हमारे रब तो जालिम कौम के मुकाबले में, जालिम कौम के हाथ हमें आजमाइश में न डाल, और तू हमें अपनी रहमत के साथ काफिर कौम से निजात दी। अब जब ये तवक्कल कर लिया और अल्लाह रब्बुल इज्जत से ताल्लुक को उस्तवाद, अल्लाह रब्बुल इज्जत से ताल्लुक को जोड़ लिया, अब ताल्लुक बिल्ला हो गया, मजबूत हो गया, ईमान भी हो गया, तवक्कल भी हो गया, और अल्लाह से अब दुआ हो रही है, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फिरौन को तहस नहस कर दिया, तबाह और बर्बाद कर दिया, और ईमान वालों को बचा लिया उनके तवक्कल और उनके ताल्लुक बिल्लाह की बुनियाद पर। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि जो कुछ भी हमने पढ़ा है उस पर हमें मजीद और गौर फिक्र करने की और उसकी तफसीर और उसके वाकयात को समझने की तौफीक अता फरमाए, उस पर हमें मजबूत ईमान दे, हमारा ईमान और हमें तवक्कल अता फरमा कि अल्लाह हम सिर्फ और सिर्फ तेरे ऊपर तवक्कल रखें, जो भी मुसीबतें और परेशानियां हैं उसमें हमें सिर्फ और सिर्फ तुझसे उम्मीद हो और सहारा हो, हम तेरी ही इबादत करते हैं और हम ए अल्लाह तुझी से मदद चाहते हैं। ए अल्लाह हमें इस बात पर कायम कर दे, इस बात पर हमें जमा दे, ए अल्लाह हमें जब तक जिंदा रख ईमान के साथ, इखलास के साथ तेरे कलाम के ऊपर, नबी के फरमान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के ऊपर अमल करने की तौफीक और रफीक अता फरमा। जब हमारा खात्मा हो तो ईमान और इखलास के साथ हमारा इस दुनिया से खात्मा हो। आमीन या रब्बुल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।